आज आम बाहरिलु ढेंकानाल विश्व प्रसिद्ध जोरंदा मेला देखी। ये हो आम टाटा स्टील मेरा उंडली बर्तमान पहुँची आसिलु आखापी अल्प बाट रहा। प्रथम थर जोरंदा मेला देखा आसी ये हूँ सेकेंड दिन यात्रा प्रबल भिड़ बहुत लोक दूर दूर बाट आसी देखापी। आपण जब देखी ना थे आसतु देखिए जातु बढ़िया लगे। यात्रा सब प्रकार जिनस पड़े जहाँ खोजे ता पाइबे। बाहर लोक भी आसी देखापी भारत बाहर भी फरेन लोक भी आसी बहुत गहली पूरा विश्व प्रसिद्ध यात्रा ये आम बनपाल ठार पाखापाखि 70 किलोमीटर हो जोरंदा। आमे टिके चारियाड़ के बुलाबुली कलु सब बड़ा देखा कलु। ये जगह आप जो देखुं ये जगार घी पोड़ा जाए जार जो मानसिक थी ये पूर्ण होता है बोली विश्वास करा जाए। बुली बुली रात गला बर्तमान आम बाहर घर को और हूँ धन्यवाद। जय जगन्नाथ।